मुरादाबाद मंडल में अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस मनाया गया। आपको बताते चले, मुरादाबाद मंडल में विश्व योग दिवस का वर्चुअल रूप से सुबह 7 बजे से शुरू हुआ। वहीं मंडल में स्टेशनों पर भी योग दिवस मनाया गया। पहली बार अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस साल 2015 में 21 जून को मनाया गया था। तभी से हर वर्ष ये 21 जून को मनाया जाता है। हर साल होती है एक नई थीम। हर साल एक नई थीम पर अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस का आयोजन किया जाता है। वहीं कोरोना महामारी के चलते इस साल अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस की थीम स्वास्थ्य के लिए योग करें, योग रहें निरोग का स्लोगन देकर मनाया गया।